राजकुमारी इंदुमती ने जिंदगी में पहली बार शहद को खाया। उसे शहद इतना ज्यादा अच्छा लगा कि वह सुबह उठते टाइम भी शहद खाती है और शाम को सोते टाइम भी शहद खाती है। वह शहद के लिए पागलों जैसी हरकतें करने लग गई। अगर उसे एक दिन भी शहद न मिले तो वह मर जाएगी। इसीलिए राजकुमारी फार्म हाउस में जाती है और शहद के छत्ते में से शहद निकाल कर लाती है। लेकिन एक दिन मधुमक्खियों को गुस्सा आ जाता है, इसीलिए बहुत सारी मधुमक्खियां मिलकर राजकुमारी को काट लेती हैं। अब राजकुमारी का मुंह सूज चुका है और वह बहुत ज्यादा रो रही है और उसका दिल टूट चुका है, क्योंकि कोई भी उसकी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब